شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں, رمضان 15 دن کے اس کے گزر چکے ہیں. بڑی تیزی کے ساتھ رمضان گزر رہا ہے, تو ہم سب کے اوپر ضروری ہے کہ ساری چیزوں کو ہم چھوڑ دیں, صرف عبادتوں میں اللہ کو راضی کرنے میں ہم اپنا وقت صرف کریں, تاکہ بقیہ 15 دن ہمارے لیے غنیمت کا باعث بن جائے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق دے. یہ ساری باتیں ہم اسی لیے سنتے ہیں کہ ہمارا ایمان تازہ ہو. تو گزشتہ درسوں میں ہم نے سنا کہ جب مکے والوں نے مسلمانوں کا بائیکاٹ کر دیا کہ ان سے کوئی کسی لڑکی کو سے شادی بیاہ نہیں کریں گے, ان سے کوئی مال بیچیں گے نہ خریدیں گے, ان کو ہمارے محلوں میں رہنے نہیں دیں گے, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سارے خاندان کے ساتھ ابو طالب شعب ابی طالب میں چلے گئے. شعب کے معنی گھاٹی کے ہیں, یعنی ایک جگہ جو پہاڑوں کے بیچ میں ہو. تو جیسے میں نے دیکھا کہ اس وقت یہ کہاں تھا, اس کا لوکیشن کہاں تھا, تو جبل ابو قبیس یعنی صفا مروہ کے پیچھے جو پہاڑیاں تھیں وہاں شعب ابی طالب تھا, مسجد حرام کعبۃ اللہ کے قریب میں. تو وہاں چلے گئے. تو ایک سوال میں آپ سے کر سکتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی زوجہ بیوی تھی جو اس وقت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں تھے شعب ابی طالب میں, 3 سال تک اس حصار میں تھے, تو وہاں کون سی بیوی آپ کے ساتھ تھی؟ ہاں, خدیجہ ام المؤمنین, وہی ایک بیوی اس وقت تھی, اور کوئی بیوی آپ کے ساتھ نہیں تھی. تو اسی لیے بیویاں, حالانکہ ام المؤمنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی مالدار عورت تھی, وہ نہیں چاہتی تھی کہ جا کر خامخواہ وہاں رہیں اپنا گھر بار عائش آرام چھوڑ کر, لیکن بیوی سے صحیح دل سے محبت کریں تو بیوی سکھ اور دکھ میں ساتھ دیتی. تو میں آپ تمام حضرات سے کہوں گا کہ 15 دن ہیں, زیادہ بیوی کو کام نہ لگائیں, اسے تھوڑا عبادت کرنے دیں تاکہ وہ بھی عبادت کریں اور ہم سب مل کر جنت حاصل کریں, سب مل کر جنت میں جائیں. تو کہتے ہیں کہ جب یہ 3 سال گزر گئے, 3 سال معمولی بات نہیں, ہم نے دیکھ لیا لاک ڈاؤن میں 15 دن 2 ہفتے مہینے کیسے گزرے ہمارے گھروں میں. تو 3 سال کی مدت بڑی لمبی مدت, گیہوں آ نہیں سکتا تھا, کوئی چاول اناج وہاں جا نہیں سکتا تھا, پورا سیز کر دیا تھا چاروں طرف سے ایسے حالات میں. لیکن ہمیشہ اچھے لوگ ہوتے ہیں, برے لوگوں میں بھی اچھے لوگ ہوتے ہیں. قریش میں بھی کچھ لوگ تھے جو سوچ رہے تھے کہ یہ اچھا نہیں ہوا. کیا اچھا نہیں ہوا؟ کیا اچھا نہیں ہوا؟ گھاٹی میں لوگوں کا جانا, ابو طالب کا خاندان وہاں چلا جانا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا وہاں اس گھاٹی میں بند ہو جانا, وہ بھی 3 سال کا عرصہ گزر جانا, وہاں بچوں کا بلکتا ہوا رونا, وہاں صحابہ کا پتے کھانا اور چمڑے کھانا, پانی میں بھگو کر اس چمڑوں کو کھانا, ظاہر اچھا نہیں لگا. تو قریشی میں سے ایک آدمی تھا جس کا نام تھا بنو عامر بن بلوئی, اس خاندان کا ایک آدمی تھا ہشام بن عمر, ہشام ابن عمر اس آدمی کا نام تھا. وہ کیا کرتا تھا, رات کے اندھیرے میں چپکے چپکے اناج غلہ فوڈ سبسٹنس جو بھی ہوتا تھا وہ وہاں پہنچاتا تھا, وہاں پہنچاتا تھا تاکہ بچے کھائیں بھوکے نہ رہیں. مشرک تھا لیکن اس کی طبیعت میں تھوڑی انسانیت موجود تھی. تو یہ کیا کیا, دیکھیے ٹیم ورک کیسا ہوتا ہے. ہم لوگ کبھی ظلم کے خلاف بولتے نہیں, اور بولنا بھی چاہتے ہیں تو لوگ ڈرا دیتے ہیں, ارے نہیں با جانا کبا کئی کو تو خوش ہا, کھاتا پیتا کیا تیری جگہ خوش ہا, خام خا اس میں ہاتھ ڈالنا کو, ایسے لوگ بولتے ہیں. لیکن ظلم کب تک ہوتا رہے گا,
अगर आप अपनी जगह रहेंगे वो अपनी जगह रहेंगे, जुल्म होता रहेगा। अगर 3 साल के अरसे के बाद भी ये चीज ना होती तो जुल्म का तसलसल चलता रहता। तो ये जो आदमी था हिशाम बिन अम्र, ये आहिस्ता गया जुहैर के पास। जुहैर और एक आदमी था, वो भी मुशरिक था। जुहैर के पास गया तो जुहैर की माँ जो थी उसका नाम था आतिका। आतिका वो अब्दुल मुत्तलिब की बहन थी, अब्दुल मुत्तलिब की साहिबजादी यानी अबू तालिब की बहन थी, अब्दुल मुत्तलिब की बेटी थी और अबू तालिब की बहन थी। तो ये आदमी हिशाम बिन अम्र जुहैर के पास गया, बोला क्या तुम आराम से हैं, क्या तुम्हें ये गवारा है कि तुम मजे में खाओ पियो और तुम्हारे मामू अबू तालिब का वो हाल है कि वहां वो तड़प रहे हैं, उनको खाने को खाना नहीं मिल रहा है। ऐसा करते हैं हम लोग जाकर उस सहीफे को फाड़ देते हैं, अग्रीमेंट जिसको उन्होंने लिखा हुआ है मुआहदा, उस पेपर को हम फाड़ देते हैं। तो जुहैर ने कहा मैं अकेला क्या कर सकता हूं, क्या बोला मैं अकेला क्या कर सकता हूं, मेरे साथ कोई और आदमी मिल जाए तो मैं हिम्मत कर सकता हूं कि उसको फाड़ दूं, वो जो जो बात हुई है जिस पर लिखा गया है उसको फाड़ दूं। तो हिशाम बिन अम्र ने कहा कि एक और आदमी भी है, एक और आदमी भी तुम्हारे साथ है। तो जुहैर ने पूछा वो कौन, बोला कि मैं तुम्हारे साथ हूं। तो कितने हुए, 2। देखा टीम वर्क कैसे होता है, इसमें बड़ी बरकत है। तो एक चना एक दाना, क्या भाड़ बोलते हैं कि एक, क्या बोलते शेखो हम लोग बोलते हैं कि ऐसे एक आदमी से नहीं होता है, सारे लोग मिलकर काम करें तो काम में बड़ी खैर और बरकत होती है। अब तक कितने आदमी हुए, 2। ये दोनों क्या करते हैं, हिशाम ये जो पहला आदमी था वो मुतइम बिन आदि, मुतइम बिन आदि उसके पास गया, उस पर जाकर कहा कि भाई अच्छा नहीं लगता है कि लोग वहां तड़प रहे हैं, हम यहाँ खूब खा रहे हैं, ऐसा नहीं होता है। तो मुतइम बिन अब्द मुनाफ, मुतइम ने कहा वही बात उसने भी कही, मैं अकेला क्या कर सकता हूं, हमेशा हर आदमी ही बोलता मेरे अकेले से क्या होता भाई, तो उसने भी यही बात कही। तो हिशाम ने कहा कि मैं हूं मैं तुम्हारे साथ हूं। तो मुतइम ने कहा कि अच्छा एक तीसरा आदमी तलाश करो। तो हिशाम ने कहा कि वो भी है, तीसरा आदमी भी हमारे पास। तो उसने वो कौन, कहा कि जुहैर। अब तक कितने हुए, 3। 3 आदमी जमा हो गए, तीनों के साथ तो अल्लाह की रहमत और बरकत होती है। तो 3 आदमी जमा हो गए, तो हिशाम उसके बाद पहला है आदमी अबुल बख्तरी, अबुल बख्तरी बड़ा शायर था, उसके पास गया और उसके भी साथ यही गुफ्तगू कही। तो उसने भी यही कहा कि भाई मैं अकेला क्या कर सकता हूं, जबकि यहां कितने हो चुके थे, 3। उसके बाद उसे बताया गया कि नहीं भाई आप अकेले नहीं है, हम तीनों आपके साथ हैं, 4। उसके बाद जमा बिन अस्वद बिन अब्दुल मुत्तलिब वहां उसके पास गए, खराबतदारी का ताल्लुक बताया, देखो हम सब भी एक खानदान के लोग, ऐसा नहीं करना, वहां वो लोग जुल्म उठा रहे हैं, ये सारी बात तय हो गई। अब वो कितने 5 लोग मिलकर उन्होंने एक मंसूबा किया, बोला अच्छा जुहैर ने कहा पहले मैं बोलूंगा, पहले कौन बोलेंगे, कितने लोग हैं, 5 आदमी हैं। अब मक्के में काबितुल्लाह के अंदर जाएंगे लोग, सारे लोग बैठे रहेंगे काफिरा मुश्रिका सब, वहां जाके अपना मंसूबा जो बनाया है उसे क्या करना है, प्रैक्टिकल अप्लाई करना है। वहां जाकर बोला सबसे पहले मैं बोलूंगा, तुम्हें मेरी सपोर्ट करना, ठीक है। सुबह हुई सारे काबितुल्लाह में बैठे, अपने अपनी महफिल में बैठे, अपनी अपनी महफिल बोले तो तुम्हें इफ्तार करते खुद बैठते नहीं, ग्रुपा ग्रुपा मना को कटोरे जमा लो, इसीलिए अरबी में बोलता कबू, फारसी में कबूतर बा कबूतर बास बा बास, बोले तो क्या कबूतरा कबूतरा के साथ ही छोड़ते हैं, बास फाल्कन उन्हें उसके साथ ही छोड़ता है। हमें मस्जिद में देखते ग्रुप बना ले बैठने, ये ग्रुप का उधर आता नहीं, वो ग्रुप का इधर आता नहीं, वो ग्रुप बनने की भी थोड़े क्वालिटीज रहते, वो हिसाब से बनते वो ग्रुप नहीं। तो वैसा मक्के के लोग भी क्या करते हैं,
वो अपने अपने ग्रुप में बैठे हुए थे, तो अब जुहैर उन्होंने शुरू करना सो उन्होंने कैसा है देखो, हमेशा बोलता हूं किसी भी काम को सक्सेस करना है जो जो उसके फॉर्मेलिटीज हैं वो पूरा करना पड़ता। देखो कैसा आ रहा है, एक जोड़ा जेब तन किया हुआ था, अच्छे कपड़े पहनकर उन्होंने, कौन जुहैर, एक बड़ा टास्क है वो हिसाब से उसे इफेक्ट वो असर होना है, अच्छा जोड़ा जेब तन क्या है, पहले बैतुल्लाह का 7 चक्कर तवाफ लगाया, फिर लोगों से मुखातब होकर बोला मक्के वालों, मक्के वालों क्या हम खाना खाएं, कपड़े पहने और हाशिम के बेटे वहां घाटी में तबाह बर्बाद हो, उनको ना खाने को मिल रहा है ना पानी को ना पीने को मिल रहा है, ना उनके हाथ कुछ बेचा जाए ना उनसे कुछ खरीदा जाए, अल्लाह की कसम मैं उस वक्त तक नहीं बैठूंगा जब तक ये जालिमाना सहीफा फाड़ ना दिया जाए और ये मुआहदा खत्म कर दिया जाए। पहली आवाज किसने लगाई, जुहैर ने। अभी कितने लोग बाकी हैं, 4 लोग सपोर्ट करना। अबू जहल जो मस्जिद काबतुल्लाह की किसी गोशे में बैठा हुआ था, सबसे पहले कौन भोगता, अबू जहल ही। वो तो अबू जहल फौरन लगा, अरे ये क्या हो रहा है, तो उसने फौरन कहा तुम गलत कहते हो, तुम्हारी बात क्या है गलत है, जब ये लिखा गया था तो हम सब राजी थे, हम सब राजी होकर हमने लिखा है। तो उस पर अबुल बहतरी जो चारों में एक थे उन्होंने कहा कि जमा ठीक कह रहा है, उसमें जो कुछ लिखा गया, जमा ने अबू जहल का जवाब दिया तुम गलत कहते हो, जब ये लिखा गया तो हम सब राजी नहीं थे। अबुल बहतरी ने कहा कि बिल्कुल ठीक है, जब ये लिखा गया तो हम सब राजी नहीं थे। उसके बाद एक एक चारों में से मुतइम बिन आदी और इसी तरह हिशाम बिन आमर, ये सारों ने ताईद की। अबू जहल तो अबू जहल था, अबू जहल ने कहा ऐसा लगता है कि ये बात प्री प्लान्ड है, पहले से कहीं तय होके आई है, यहां बैठ को अब हुआ सो नहीं किस्सा है, ये कौन सी नस्ल का रंग है अबू जहल। तो बोला कि नहीं पहले से सब क्या है तय हो के आई है बात। तो ये बात चल रही थी, इसी वक्त अबू तालिब भी आ गए, अबू तालिब हरम में आ गए। अबू तालिब के आने की वजह ये थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू तालिब को बताया था कि अल्लाह ताला ने जो अग्रीमेंट वहां लिखा हुआ है, जो लिखा हुआ है उस पर अल्लाह ने दीमक के कीड़े भेज दिए हैं, दीमक के कीड़ों ने सारी चीजों को खा लिया है सिवाय अल्लाह के नाम के, किसी ने देखा नहीं, अल्लाह के नबी ने भी नहीं देखा। अल्लाह के नबी को किसने बताया, अल्लाह ने बताया। अबू तालिब ने कहा कि मेरा भतीजा जो बोलता है अगर वो सही है तो ये खत्म हो जाना चाहिए, अगर गलत है तो हम मोहम्मद को तुम्हारे हवाले कर देते हैं। अल्लाह अकबर, कितना बड़ा चैलेंज है, किसी ने देखा नहीं है, बात अल्लाह अल्लाह ताला की है। वमन अस्दक मिन अल्लाह कीला, अल्लाह से ज्यादा सच कौन कह सकता है। तो अब सारे लोग एकदम खामोश हो गए, बोला कि अच्छा बात बड़ी पक्की है, जैसे है वैसे, अबू तालिब जैसे बोला वैसे कहा, हम देखेंगे अगर जैसे मोहम्मद ने कहा उसके रब ने उसे बताया बात सही है तो किस्सा खत्म, अगर नहीं है तो मोहम्मद हमारे हवाले कर दिए जाएंगे ताकि हम उनको कत्ल करें। अल्लाह अकबर। तो सारे लोगों ने कहा कि आप इंसाफ की बात कर रहे हैं, अब समझ में आया उनको इंसाफ की बात, सारे मक्के के लोगों ने क्या कहा, आप इंसाफ की बात कर रहे हैं। उधर अबू जहल और बाकी लोगों की नोक झोंक खत्म हुई तो मुतइम बिन आदी जो थे वो सहीफा फाड़ने के लिए निकले, तो उन्होंने देखा कि वाकई दीमक के कीड़ों ने सारा खा लिया है जैसे अल्लाह के नबी ने बताया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह के नबी को किसने बताया, अल्लाह ने बताया, सारा दीमक के कीड़े खा लिए हैं सिवाय
अल्लाह का नाम बाकी है जिसको दीमक की कीड़ों ने नहीं खाया है। अल्लाह के नबी सल्लम और अबू तालिब सारे वहां से रिटर्न आ गए, मक्के में रिटर्न आए, और ये आयत, ये नशानी, ये मरेकल देखकर भी वो लोग मुसलमान नहीं हुए। अगर वो अच्छे होते तो क्या होता, हाँ मोहम्मद ने सही कहा, उनके रब ने सही बताया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सारे मुसलमान हो जाते। तो इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ सूरतुल कमर। उन्होंने क्या कहा, अगर वो कोई निशानी देखते हैं तो रुख फेर लेते हैं और कहते हैं ये तो चलता फिरता जादू है। उन्होंने क्या कह दिया इसको, जादू। अगर आप कुरान तर्जुमे के साथ पढ़ते तो आज आपको बड़ा मजा आता कुरान सुनने में। आज जो तरावी में हमने सुना, बड़ा टेस्ट आता जितना आपके यहां कबाब बिरयानी में भी नहीं मिलता। हाँ तो इतना टेस्ट आता। सूरे मरियम से हमने शुरू किया, हाँ मरियम के आधे हिस्से से, और सारी बातें सुनी, बिरकाफ मूसा अलैहिस्सलाम की बातें पढ़ी, फिर जादूगरों की बातें पढ़ी, माशाल्लाह कैसी कैसी बातें हमने पढ़ी, और खाफिया ऐसी आते थी जो दाल पर खत्म होती थी, हद्दा मद्दा आधा दा, कैसी आयते थी, क्या कुरान था, क्या जबान थी, कोई आदमी बना नहीं सकता। ये अल्लाह का कलाम है, इतना पुरतासीर कलाम। तो इतनी निशानियां देखने के बावजूद भी वो लोग मुसलमान नहीं हुए, ठीक है। उसके बाद एक और चीज हमारे पास आती है। अब ये आखिरी डेलीगेशन है, आखिरी टीम है जो अबू तालिब के पास आती है। आने का मकसद क्या है, अबू तालिब शाब अबी तालिब से मक्का आ गए हैं। अबू तालिब का एज 80+ हो गया। अब मक्के के कुरैश के लोगों काफिरों ने देखा कि हबी से हम अबू तालिब के पास जाते हैं, कुछ बात कर लेते हैं कि मोहम्मद अपनी जगह रहेंगे, हम अपनी जगह रहेंगे, तुम हमको कुछ नहीं बोलोगे, हम आपको कुछ नहीं बोलेंगे। ये अबू तालिब की जिंदगी में हो जाना चाहिए। अगर अल्लाह ना करे अबू तालिब को कुछ हो जाए तो लोग हम ही गालियां देंगे कि जब तक अबू तालिब थे इन लोगों ने कुछ नहीं किया, जैसे ही अबू तालिब चले गए मोहम्मद के पीछे पड़ गए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस बदनामी से बचने के लिए ये लोग आखिरी बार अबू तालिब के पास आए। क्यों आए समझ में आया, समझ में आने, जिंदगी में ही क्या कर लें, सेटलमेंट कर लें। तो ये लोग अल्लाह के अबू तालिब भतीजे की हिफाजत में लगे हुए हैं, लेकिन कई साल पैदर पे संगीन अलम रंज मुसीबतें हवादिस ने अबू तालिब की कमर तोड़ दी है। 80 साल, अभी तो ज्यादा परेशानियां आ जाए तो बच्चा भी बूढ़ा लगता है। अबू तालिब 80 साल से ज्यादा हो गए हैं। तो अबू तालिब वहां से जब आए शाब अबी तालिब से, सख्त बीमार हो गए, सख्त बीमार हो गए। अब मुश्रिकीन ने सोचा कि अगर अबू तालिब का इंतकाल हो गया तो हम बड़ी बदनामी में फंस जाएंगे, तो अच्छा होगा कि हम जाकर बात कर लें। अभी तो हमजा मुसलमान हो गए हैं, उमर मुसलमान हो गए हैं, तो अबू तालिब अपने भतीजे को पाबंद कर दें कि देखो जरा अपने कंट्रोल में रहो, अभी वो बात हो जाना चाहिए, वरना अरब के लोग हमें ताना देंगे। तो वो सारे के सारे एक टीम की शक्ल में अबू तालिब के पास आए। उसमें कौन कौन थे, उतबा बिन रबिया, शैबा बिन रबिया, अबू जहल बिन हिशाम, उमैया बिन खल्फ, अबू सुफियान बिन हर्ब, 25 आदमी थे जो अबू तालिब के पास आए। तो आकर कहा कि आए अबू तालिब, हमारे दरमियान आपका जो मर्तबा मुकाम है आप बखूबी जानते हैं, आप बड़े आदमी, देखिए क्या कह रहे हैं, और आप जिस हालत में हैं वो हम जानते हैं, अभी तो आपका आखिरी स्टेज है। तो आप ऐसा करें, मोहम्मद को बुलाएं, हमारा और उनसे एक अहदो पैमान ले लें, जिसे हम क्या करें, म्यूचुअल एग्रीमेंट, यानी हम दोनों राजी हो जाएं, हम दोनों राजी होकर कुछ अहदो पैमान कर लें, वो हमको हमारे दीन पर छोड़ दें और हमको उनके उनके दीन पर छोड़ दें। हाँ क्या बोलते हैं, हमारे दीन के बारे में न छेड़ो न छोड़ो, वैसा नहीं, बोले हमारे दीन को ना क्या करो, न छेड़ो, हम आपको नहीं छेड़ते, ऐसे कहा।
तो अबू तालिब आए, आने के बाद अबू तालिब ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया, बोला कि देखो ये लोग आए हैं, ये लोग चाहते हैं कि आप इनसे कोई मुआहदा कर लें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, सारी बात सुनकर नबी ने कहा कि मैं एक बात बोलूं, ये सारे मक्के के जो मुशरिकीन हैं, कुरैश हैं, अगर एक बात अगर मान लें जो मैं कहता हूं तो राजा बन जाएंगे, बादशाह बन जाएंगे, सारी दुनिया इनको मानेगी। अब कुरैश के दिल में भी थोड़ा हिरस आया, अरे क्या आज बोलना चाहते हो, ये किस बात बोलेंगे, अगर हम मान लेंगे कलिमतुन तकूलुहा, एक बात जो तुम कहोगे अरब व अजम के बादशाह बन जाओगे। तो उन्होंने कहा अच्छा बोलो क्या बोलना है, हम मान लेते हैं, हम मान लेते हैं, बोलिए आपको क्या बोलना है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, देखिए मैं ऐसी बात की तरफ बुलाना चाहता हूं जिसके अगर ये मान लें तो अरब उनका ताबे फरमान हो जाए और अजम पर उनकी बादशाहत कायम हो जाए। तो सारे लोगों ने कहा कि अच्छी बात है, बोलो क्या बोलना चाहते हैं। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ला इलाहा इल्लल्लाह। सारे लोग क्या बोले, इसी पर तो सारी जम हो रही थी, सारा मसला यही खड़ा हुआ था। तो अल्लाह के नबी ने कहा कि मैं यही बोलना चाहता हूं, तो इसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं, इसके अलावा हमारे पास कुछ नहीं है, ला इलाहा इल्लल्लाह। ठीक है, ये सारी मजलिस मेरे पास है, माशाल्लाह इसमें हर उम्र के लोग हैं, हर उम्र के हैं, हमारे उलमाए किराम या तालिबान उलूम नबूवत जो हमारे पास पढ़े हैं या पढ़ते हैं, इनको छोड़कर अगर मैं एक सवाल कर दूं तो ला इलाहा इल्लल्लाह को लेकर, तो कितने लोग उसका जवाब दे सकेंगे, हाउ मेनी कंडीशंस ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह। आप सामने मेरे जो हैं, इधर वाले भी नहीं इधर वाले भी, एकदम जो मेरे पीछे हैं, हाउ मेनी कंडीशंस ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह, कम शुरूत ला इलाहा इल्लल्लाह, ये लोग बोलेंगे मुझे मालूम है, ला इलाहा इल्लल्लाह की कितने कंडीशंस हैं। बात रहा खामोश होना बेटा, कितने हैं, दो, माशा। देखें मैं इसलिए बताना चाहता हूं, आप सीखें, आप जानने की कोशिश करें, किसी दिन हम मुहाजरा इसी पर ले लेते हैं, हाउ मेनी कंडीशंस ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह। आप गूगल में बहुत सारी चीजें ढूंढ लेते हैं, बिलाल होटल में कब से कब बन बटर जाम मिलता, क्या मिलता, वो कभी ये भी ढूंढो ना, कभी ये भी ढूंढो ना कि हाउ मेनी कंडीशंस ऑफ ला इलाहा इल्लल्लाह। हाँ, गूगल सर्च इंजन है, आप ढूंढे, ढूंढ करे करें। तो कितने हैं, कितने बेटा, आठ या सात, सात मुत्तफिक है, आठ एडिशनल है, एट कंडीशन, सेवन कंडीशन, अल यकीन, अल कबूल, ये सारी कितने हैं, सात कंडीशन है जो ज्यादा उलमा बोलते हैं। इस्लाम क्वेश्चन आंसर में भी आपको मिल जाएगा, इस्लाम क्वेश्चन आंसर में आप डालें आपको मिल जाएगा। तो ये जो ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाह के नबी ने कहा, शुरू तो ला कितने हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह कंडीशन सेवन, आप गूगल में ढूंढ लीजिए, इंशाल्लाह कल मैं फिर पूछूंगा, कल आप मुझे जवाब देंगे इंशाल्लाह, इसलिए कि ला इलाहा इल्लल्लाह मिफ्ताहुल जन्ना, जन्नत की चाबी, अगर उसके बारे में हमको नहीं मालूम हो, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह की कंडीशन क्यों मालूम करना पड़ता है, इसलिए कि अगर मैं किसी भी गैर मुस्लिम को बिठा कर कहूं ला इलाहा इल्लल्लाह, बोलो बोल देगा वो, बोलने में कोई गरज नहीं, लेकिन उसके तकादों को जानना, उसके कंडीशंस को जानना, उसे फुलफिल करना, उसे मानना, ये जरूरी है। सिर्फ जबान से ला इलाहा इल्लल्लाह कहना ये मतलब नहीं, कहा कि जबान से भी कहना है, दिल में उसका एतकाद भी रखना है, और अमल जवारह हाथ पैर से उसके तकादों को पूरा करना है। बेरेके अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के के लोगों से ही कहा ला इलाहा इल्लल्लाह, क्या बोलो तुम, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह के सिवा। अच्छा वन मोर क्वेश्चन, हाँ वो भी आप ही लोगों से, ला इलाहा इल्लल्लाह का सही, वो भी सामने वाले ही बोलेंगे, इधर वाले भी नहीं बोलेंगे, इधर वाले भी, यमीन व यसार, ओके। तो
वो ला इलाहा इल्लल्लाह का जो माना है, करेक्ट मीनिंग क्या बोलेंगे उर्दू में आप, किसी भी लैंग्वेज में बोली, इंग्लिश में, व्हाट्स द मीनिंग ऑफ ला इलाहा? वन सेकंड, अब हमारे भाई ने कहा अल्लाह के सिवा कोई महबूद नहीं, नो इनी अदर देन अल्लाह वर्शिप, यानी अब इबादत के लिए कोई नहीं, तो आप क्या कोई और बोल सकते हैं? क्या क्या बोलते हैं बेटा, बोलो। अच्छा मैं बोलता हूँ कई को नहीं है, அப்படியே நீங்க வெளியில போங்க, எத்தனை கோயில் இருக்கீங்களா அந்த பக்கத்தில் பாருங்க, அந்த பக்கத்தில் இருக்கிற நாலு மூணு கோயில் இருக்கு, இருக்கா இல்லையா? நீங்க எப்படி சொல்ல முடியும் கேட்டா? இஸ்கேலியா பொறுத்த லா மஅபூத பிஹக்கின் நஹீ ஹே கோய் சச்சா மஅபூத், தும்ஹே கியா ஆட் கர்னா உஸே சச்சா, பல்லா கே ஹி वो सच्चे नहीं है, हमें क्या बोलते हैं सच्चे नहीं। तो ला इलाहा इल्लल्लाह का सही तर्जुमा क्या है? सच्चा बोल के यू मस्ट उसमें क्या करना, आप ऐड करना ला माबूद बिहक्किन इल्लल्लाह, ला माबूद बिहक्किन इल्लल्लाह, नहीं है कोई सच्चा माबूद सिवाय अल्लाह के, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह के सिवा नहीं बनना ही ना कितने ही, तुम्हें ऐसा नहीं बोल सकते, नहीं है कोई सच्चा माबूद सिवाय अल्लाह के। बेरक है, यही बात इन्होंने कही ला इलाहा इल्लल्लाह। अब जैसे ही ये सुनना था मक्के के लोग काफिर, उन्होंने क्या कहा मालूम? अल्लाह की कसम ये मोहम्मद तुम्हारी कोई बात मानने को तैयार नहीं, जिससे हम भाग रहे उसी की तरफ ही बुला रहे हैं, फिर भी बोलते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह। अरे इसी ला इलाहा इल्लल्लाह को तो हम मानना नहीं चाह रहे, अगर ला इलाहा इल्लल्लाह को मानेंगे तो हुबुल का क्या करेंगे, लात का क्या करेंगे, उज्जा का क्या करेंगे, इन सारे बुतों का हम क्या करेंगे, तो इसे हम मानना नहीं चाहते। कहा कि चलो चलो उठो, यहां से उठो, आबा वाजदाद की दीन पर डट जाओ, यहां तक कि अल्लाह हमारे उस आदमी के दरमियान फैसला कर दे, उसके बाद सारे उठकर वहां चले गए। तो कुरान मजीद की आयतें नाजिल हुई, साद वल कुरान ذिक्र बल الذين كفروا في عزة وشقاق كم اهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص, पूरी लंबी आयतें हैं, ये एक से सात तक की आयतें हैं, ये आयतें उस वक्त नाजिल हुई। तो ये तो अबू तालिब के पास ये जो डेलीगेट आया, ये जो जमात आई, कितने लोग थे? 25, सब नामुराद होके चले गए। अल्लाह के नबी ने किस तरफ बुलाया? एक ही तरफ, क्या अभी लंबा डेढ़ घंटे का आवाज नहीं करे, जुम्मे का बयान भी बाज जगह सुना 50 मिनट दे देंगे थे, क्या बोलते मालूम है? नबी सारे कुरैश को एक ही बात की तरफ बुलाए, ला इलाहा इल्लल्लाह, तुम्हें एक घंटा जुम्मे का बयान करे तो क्या बोले? बोला कि ला इलाहा इल्लल्लाह मक्के में जब तक रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तौहीद की दावत देते रहे। इसीलिए शेख अल्बानी रहमहुल्लाह ने किताब लिखी अत-तौहीद अव्वलन या दुआत अल-इस्लाम, सिर्फ जिंदगी में एक ही आप मंसूबा बना दें कि मैं ला इलाहा इल्लल्लाह कहता रहूं। तो हैदराबाद में एक साहब थे, मैं अच्छी तरह जानता हूं, उनका यही स्लोगन था कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, दीवारों पर इधर उधर लिख डालते थे, अल्लाह का नाम वैसे लिखना नहीं चाहिए दीवारों पे, उस पे कहा कि कहो ला इलाहा इल्लल्लाह, लेकिन ला इलाहा इल्लल्लाह ये हमारा तरीका है, यही हमारी माया, हमारा मकसद है। उसके बाद एक और चीज जिसके बारे में कहते हैं गम का साल, ईयर ऑफ ग्रीफ, ईयर ऑफ ग्रीफ, ये गम का जो साल था, बहुत सारे किसी की उम्र गम की हो जाती है, कोई साल गम का हो जाता है, इस अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये गम का साल कैसे आया? हमने सुना कि अबू तालिब वहां से वापस आए, तो जैसे ही वापस आए आपका मर्ज बढ़ता गया, बीमारी बढ़ती गई, और 6 माह बाद, जब वहां से आने के 6 महीने के बाद, 6 महीने के बाद ऐसा देखा गया, कभी आपने देखा भी होगा, मैंने भी अपनी जिंदगी में देखा है कि माँ बाप एक घर में होते हैं, जिस घर में वो बढ़ते हैं, बच्चे छोटे से बड़े होते हैं, अचानक बच्चे कमाते हैं, कमा को बड़ा फ्लैट ले लेते,
अब ये बूढ़े माँ बाप को इधर से उधर शिफ्ट करे, उसे एक महीने दो महीने के बाद अम्मा बाबा चले जाते हैं। माँ बाप कभी भी, माँ बाप जिस घर में जिस लोकेलिटी में रहते हैं, बूढ़े होने के बाद क्या नहीं करना उनको, वहां से शिफ्ट नहीं करना। वहां उनके कुछ अटैचमेंट्स होते हैं, बेटी आती, नवासा आता, पोतरा आता, वहां से अगर आप शिफ्ट करेंगे बिना जरूरत के, बहुत जरूरत है इमरजेंसी कोई बात नहीं है, तो माँ बाप को वहां से जबरदस्ती शिफ्ट करना उनके लिए बहुत सारी चीजों का सबब बन जाता है। तो अबू तालिब वहां से जब इधर आए तो यही वो बड़े हुए थे, लेकिन यहां पहुंचकर उनको सुकून मिल गया, बोला कि आप अपने मुस्तकर पर आ गए। तो अल्लाह ताला ने जो मुकद्दर किया था, मशीयत थी, अल्लाह ताला की कजा थी, अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर दिया था। तो 6 महीने के बाद उनका इंतकाल हो गया। सही बुखारी में है कि हजरत मुसैब से मरवी है कि अबू तालिब की वफात का वक्त आया, बीमार हुए, तो जो लोग बड़े तजुर्बेकार होते हैं उन्होंने देखकर पहचान लिया कि अबू तालिब की सकरात का हालत है। मैंने इस खानदान के सकरात के हालतों को देखा है और ये अबू तालिब की सकरात की हालत है। तो ऐसे वक्त में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ, तो अल्लाह के नबी भी अपने चाचा के पास गए। तो अबू तालिब के पास जब गए तो अबू तालिब बिस्तर पर हैं, सकरात की हालत में है। तो ये मक्के के जो बड़े बड़े लीडर हैं ये सोब हैं। अल्लाह के नबी जैसे ही इंटर हुए तो अबू तालिब के सर के पास एक जगह खाली थी। अबू तालिब, अबू जहल को आइडिया आ गया कि अल्लाह के नबी इधर आकर बैठेंगे, फौरन उसने वो जगह क्या कर दिया, फिलअप कर दिया। यानी वो, उसे आइडिया था कि अल्लाह के नबी जाकर वहां बैठेंगे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि या अम कुल कुल ला इलाहा इल्लल्लाह अहाज अहाज को, यानी कहा कि चाचा आप ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लें, मैं अल्लाह के पास मैं ये कर लूंगा। तो अबू तालिब, जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कहा, अबू जहल और अब्दुल्लाह बिन उमिया ने कहा कि अबू तालिब जाते जाते बाप दादा का दीन छोड़ दोगे क्या, मोहम्मद की बातों में आ जाओगे, मुसलमान हो जाओगे। फिर ये दोनों बराबर ब्राइन वॉश करते रहे, अबू तालिब का दिमाग ये करते रहे। अबू तालिब मौत की हालत में है, सकरात की हालत में, वैसे वक्त में ज्यादा कुछ किया भी नहीं जा सकता है। तो अबू तालिब की जबान से जो आखिरी अल्फाज निकले, अला मिल्लति अब्दुल मुत्तलिब, मैं अब्दुल मुत्तलिब के दीन पर मरता हूं। तो अबू तालिब मुसलमान नहीं हुए, गर्शी के शिया या बहुत सारे दूसरे उसे क्या करते हैं, मुसलमान मानते, लेकिन अबू तालिब मुसलमान नहीं हुए। तो उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल हुई, मा काना लिन्नबी वल्लज़ीन आमनू अन यस्तग़फिरू लिल्मुश्रिकीन वलौ कानू उली क़ुर्बा मिन बाद मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम। ये इसलिए यह आयत अल्लाह ताला नाजिल की कि अब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जब तक अल्लाह मुझे मना ना करे मैं अबू तालिब के लिए इस्तग़फार करता रहूंगा, अल्लाह से बख्शिश की दुआ करता रहूंगा, मैं अल्लाह ताला से बख्शिश की दुआ करता रहूंगा। लेकिन जब ये आयतें नाजिल हुई, इन्नका ला तहदी मन अहबब, ऐ नबी आप जिसे चाहते हैं हिदायत नहीं दे सकते, तो ये था कि इस्लाम का एक बहुत बड़ा किला था जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से महरूम हो गए। सही बुखारी में हजरत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से ये मरवी है कि लोगों ने पूछा, अल्लाह के नबी आपके चाचा ने आपको बड़ा सपोर्ट किया, आपको बहुत सपोर्ट किया, आपकी तरफ से आपके चाचा को कुछ फायदा होगा क्या? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो जहन्नम के ऊपरी हिस्से में है, अगर मैं ना होता तो वो जहन्नम के सबसे गहरे घड़ में होते, यानी और भी अल्लाह ताला उनको जहन्नम में ये कर देता। तो अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि एक बार नबी के पास आपकी चचा का तज़किरा हुआ तो आपने फरमाया, मुमकिन है कि क़ियामत के दिन उन्हीं मेरी सिफारिश फायदा पहुंचा दे और उन्हीं जहन्नम की एक कम गहराई जगह में अल्लाह ताला रख दे कि आग सिर्फ उनके टखनों को नुकसान पहुंचाए, सारा जिस्म बच जाए, आग सिर्फ क्या करे,
उनके एंकल्स जो एंकल बोले ये बोलेंगे, तो कहा कि वो सिर्फ क्या हो, उनको नुकसान पहुंचाए, अल्लाह ताला अबू तालिब को मेरी शफात मेरी सिफारिश दे। तो ये बात थी अबू तालिब के इंतकाल की। इंशाअल्लाह कल के दरस में हम पढ़ेंगे उम्मुल मोमिनीन खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के इंतकाल की बात, जो बहुत उस फौरी बात उनका भी इंतकाल हुआ, इसीलिए इस साल को क्या कहा गया, गम का साल कहा गया। अल्लाह ताला जो कुछ हम सुनते हैं उसमें जो बातें काबिल अमल हैं उसे अमल करने की तौफीक दे। अल्लाह हमें तौफीक दे कि हम जुल्म के खिलाफ, बर्बरियत के खिलाफ, फसाद के खिलाफ ज़बान खोलें और उसे ख़त्म करने की कोशिश करें। अल्लाह हम सबको तौफीक दे। आमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।